वालेकुम आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि मोबाइल के ज़रिए किस तरीके से जी मेल अकाउंट क्रिएट करेंगे ठीक है बहुत सारे तरीके कार हैं एक तो ये है कि आपने प्ले स्टोर पर क्लिक करना है और यहाँ से बना लेना है दूसरा ये है आपने जी मेल में जा के बना लेना है जो थर्ड वे है वो है हम जाएंगे सेटिंग में ठीक है अपने सेटिंग में आ जाना है थोड़ा नीचे से करेंगे यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा ये अकाउंट्स ठीक है इस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पे अकाउंट्स नज़र आ रहा है इस पर आपने क्लिक कर लेना है ठीक है नीचे आएंगे यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा ऐड अकाउंट यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे, पे गूगल पे, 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 पे चले जाना है तो अगर आपने मोबाइल को लॉक लगाया हुआ है मेन स्क्रीन लॉक तो यहाँ पे वो पेन आपने लगा लेनी है ठीक है उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले आएगा भाई आपने लॉगिन करना है तो हमने जी लॉग इन नहीं करना आपने क्लिक कर लेना यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे ठीक है यहाँ पे क्लिक किया यहाँ पे क्या ऑप्शन आ रहा है बिज़नेस के लिए बना रहे हैं या पर्सनल मीन फॉर सेल्फ हमने बनाना है फॉर सेल्फ़ ठीक है यहाँ पे आपने क्लिक करना है यहाँ पे क्लिक किया सबसे पहले वो पूछ रहा है जी आपका फर्स्ट नेम क्या है ठीक है फर्स्ट नेम आपने लिख लेना है ठीक है यहाँ पे यह आ गया फर्स्ट नेम कोई भी आप नेम रख सकते हैं ठीक है जो भी रखना है आपने ठीक है ये जस्ट आपको समझाने के लिए ये आपने नाम लिख लिया उसके बाद आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ रख लेनी है ठीक है यह जस्ट डेमो परपर्स के लिए तो यहाँ पे मैं वैसे रैंडम कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ ठीक है या हमने सेलेक्ट कर लिया और जनरल आपका मेल है या फीमेल वो आपने सेलेक्ट कर लेना है मैंने मेल सेलेक्ट कर लिया ठीक है यहाँ पे गया मैंने कोई अब अपना जी मेल तो जी मेल जो है ना आगे क्योंकि ये यूट्यूब सीरीज़ हम स्टार्ट करने लगे हैं तो बाकी वीडियोज़ आती रहेंगी तो आपने जिस जो नाम मीन आपने सेलेक्ट किया अपने चैनल का ठीक है या जो आपने नाम रखना है तो ये सीरीज क्योंकि यूट्यूब चैनल के ऊपर बनने वाले मैं उस वाले से बात करूंगा बाकी अगर आपका बिजनेस है तो पर्सनल नाम से बनाना चाह रहे हैं वो आप बना सकते हैं ठीक है थीके? मैं फ़र्ज़ करो मैंने ये नाम रख दिया है ठीक है मैं मिसाल दे रहा हूँ तो यहाँ पे आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है तो ठीक है जी अगर कोई रोला होगा तो वो बता देगा ये नाम भी अलरेडी टेकन है तो आप जो है ना डिफरेंट सेलेक्ट कर लें तो आपने थोड़ा सा चेंज लाना है तो आपका ईमेल बन जाएगा यहाँ पे आपने कोई पासवर्ड लगा लेना है ठीक है यहाँ पे मैं पासवर्ड लगा लेता हूँ तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड लगा लिया तो यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है नेक्स्ट के ऊपर ठीक है यहाँ पे नीचे नज़र आ रहा होगा ठीक है यहाँ पे क्लिक किया तो थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करना है यस आई एम एन ठीक है तो क्योंकि यहाँ पे आपने फ़ोन नंबर वग़ैरह देना है अगर आप यहाँ से स्केप करते हैं वो भी कर सकते हैं आगे मैं आपको बताता हूँ क्योंकि मैं जस्ट डेमो पर्पस के लिए बना रहा हूँ ठीक है कि जीमेल किस तरीके से बनाना है तो मैं यहाँ पे करूँगा स्किप ठीक है ये कर दिया और ये हमारा जी मेल बन चुके है यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने आई एग्री पे क्लिक कर लेना है एंड पे ठीक है ये काम करने के बाद जो नेक्स्ट स्टेप हैं वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं वो मैं आपको बताता हूँ वो कौन कौन से हैं ठीक है तो ये जी हमारा ऐड हो चुका है तो थोड़ा सा वेट करना है यहाँ पर रिफ्रेश हो रहा है मैं वीडियो का कोई पार्ट स्किप नहीं कर रहा ताकि आपको ए टू जी जितनी चीज़ें जो जो स्टेप्स करने हैं वो आपको सही से समझ आ जाए ठीक है ये बन गया ये एंड पे हमारा यहाँ पे शोर है ये ठीक है इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या आ रहा है यहाँ पे लिखा आ रहा है गूगल अकाउंट यहाँ पे आपने क्लिक करना है ठीक है यहाँ पे क्लिक किया और ये आपके अकाउंट की सेटिंग खुल जाएगी ठीक है थोड़ा सा वेट करना है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट स्टेप है ताकि आपका चैनल हैक होने से ठीक है और जी मेल हैक होने से बच सके ठीक है तो यहाँ पे आपने क्या करना है यहाँ पे सबसे पहले आ जाना है सिक्योरिटी पे क्लिक कर लेना है यहाँ पर ठीक है सिक्योरिटी यहाँ पे क्लिक किया थोड़ा सा वेट करना है ठीक है तो यहाँ पे सबसे पहले जो है ना आपने नीचे आ जाना है यहाँ से क्या करना है टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन कर लेनी है ठीक है यहाँ से वो पूछेगा भाई फ़ोन नंबर के थ्रू करना है या गूगल अथेंटिकेटर तो आपने फ़ोन नंबर सेलेक्ट करना है वो कोड आएगा जो भी आएगा वो आपने वेरीफाई कर लेना पहला जो काम लाजमी करना है ठीक है टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन करनी है ठीक है उसके बाद नीचे आएंगे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है रिकवरी फ़ोन नंबर ठीक है ये आपने लाजमी ऐड कर लेना है और जो थर्ड काम करना है रिकवरी ईमेल आपने ऐड कर लेनी है मीन अगर आपकी पहले से ईमेल बनी हो या कोई कोई भी जी मेल बनी हो ठीक है जो आपके आ, अंडर हो आपके यूज में हो वो यहाँ पे आपने लगा लेना है ठीक है मैं ईमेल का मेथड आपको बता देता हूँ ठीक है किस तरीके से लगाना है तो रिकवरी ई मेल क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले पूछेगा जी आपका पासवर्ड मीन कि कोई और बंदा तो ऐसी ई मेल को एक्सेस नहीं कर रहा ठीक है तो यहाँ से हमने जो है ना लगा लेना सबसे पहले पासवर्ड अपना ठीक है लोडिंग पे थोड़ा टाइम ले रहा है यहाँ पे आपने पासवर्ड यहाँ पे दे देना है जो मैंने अपना पासवर्ड लगाया ना वो मैं लगा लेता हूँ यहाँ पे पासवर्ड लग चुके हैं उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है ठीक है यहाँ पे हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया तो सबसे पहले आ गया जी अपना कोई वो वाला ईमेल लगाओ जो आप आए जाए रिकवरी ई मेल रख रह रहे हो ये रिकवरी ई हम क्यों रख रहे हैं फ़र्ज़ करो हमारा पासवर्ड हमें भूल जाता है ठीक है या हमारा कोई हैक कर लेता है तो इसके थ्रू जो है ना हम अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं मीन दोबारा रिकवर कर सकते हैं और भी काफ़ी काम आने वाला है ठीक है ये काम लाजमी करना है तो यहाँ पे आपने अपना जी मेल डालेंगे वो मैं जो है ना डाल लेता हूँ यहाँ पे तो अपना जी मेल डालने के बाद यहाँ पे आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है ठीक है ना मैंने नेक्स्ट पे क्लिक किया है तो अब आएगा जी आपको कोड सेंड कर दिया गया है सिक्स डिजिट का जो आपने ई मेल लगाई थी अब वो कोड लगाए आपने क्या करना है आपने इसको मेन्यू कर लेना है और गूगल वाले फोल्डर में आ जाना है यहाँ पे ठीक है इसमें हम जाएंगे इसमें आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पे जी मेल ऐप ठीक है इस पर आपने क्लिक कर लेना है ये जी मेल हमारी आन है ठीक है और यहाँ पे आपने क्या करना है स्क्रॉल डाउन ठीक है इस तरीके से नीचे थोड़ा स्क्रॉल करना है ये चेक करें ई आ चुकी है इस इसको आपने ओपन कर लेना है ठीक है इस ईमेल में जो है ना हमें वो सिक्स डिजिट की पिन दी गई है ठीक है ये यह हम यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर लेंगे ठीक है कॉपी कर ली और दोबारा आ जाते हैं वहीं पे और यहाँ पे जो है ना आपने जो पिन है जो अभी हमने कॉपी की है वो हम कर देंगे पेस्ट लॉन्ग प्रेस करना है पेस्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बटन नज़र आ रहा होगा वेरीफाई इस पे आपने क्लिक कर लेना है जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे चेक करें क्या आया है ये चेक करें ईमेल वेरिफिकेशन मीन वेरीफाइड हो गया है हमारा ईमेल और थोड़ा सा बैक जाते हैं अगर ठीक है यहाँ पे चेक करें अभी क्योंकि रिफ्रेश नहीं हुआ आप देखें रिकवरी ईमेल हमें शो होगी है ठीक है मतलब हमने सक्सेसफुली रिकवरी ईमेल ऐड कर लिया है इसी तरीके से आपने यहाँ से फ़ोन नंबर ऐड कर लेना है सेम प्रोसीजर है जहाँ पे हमसे पासवर्ड पूछे उसने उस वहाँ पे पासवर्ड के बाद आपसे फ़ोन नंबर पूछेगा उसी फ़ोन नंबर पे पेन आएगी वो आपने पेन आके इसी तरीके से लगा लेनी है ठीक है ये डेमो परपज़ के लिए तो मैं फ़ोन नंबर नहीं लगा रहा आपने लाजमी लगा लेना है ठीक है क्योंकि इसी जी पे हम आगे आ, यूट्यूब चैनल बनाएंगे ठीक है दूसरा काम मैंने जो आपको बताया है हर हाल में ये वाला काम कर का लेना है टू स्टेप वेरीफ़िकेशन आपने ऑन कर लेनी है लाजमी ठीक है ना ये तो हो गया था कि अपने चैनल को महफूज किस तरीके से बनाते हैं ठीक है और बाकी अगर आपने मज़ीद चेंजिंग करनी है तो वो अगर आप अप पासवर्ड अपने लिहाज से दोबारा चेंज करना चाहें ठीक है वो भी यहाँ से कर सकते हैं अपनी कोई फ़ोटू यहाँ पर लगाना चाहें ठीक है अपनी तस्वीर ठीक है डेट ऑफ बर्थ दोबारा चेंज करना चाहें यहाँ से कर सकते हैं आप ठीक है और ये हमारे जाना। ये हमारे जो है ना ये यहाँ पे फ़ोन नंबर नहीं लिखा हुआ रहा क्योंकि हमने फ़ोन नंबर ऐड नहीं किया यहाँ पे हमारी जी मेल हो रही है क्योंकि हमने जी मेल जो है ना अपनी वो लगा ली है ठीक है तो आपने फ़ोन नंबर भी लगा लेना टू स्टेप वेरिफिकेशन भी ऑन कर लेनी है तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कि यूट्यूब चैनल किस तरीके से बनाना है तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़